आज हम इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं कुछ ऐसी दवाइयाँ जो कि बलगम वाली खांसी के अंदर उपयोग में ली जाती हैं। और मार्केट के अंदर इनके अलावा और भी बहुत सारी आपको दवाई मिल जाएगी जो बलगम वाली खांसी के अंदर उपयोग में ली जाती हैं। और मार्केट के अंदर कुछ ऐसी सिरप भी आती हैं जो कि ड्राई कफ या जिसको सूखी खांसी बोलते हैं उसके अंदर प्रयोग में ली जाती हैं। लेकिन आज हम केवल जो बलगम वाली खांसी के अंदर उपयोग होती हैं उन दवाई के बारे में जानेंगे। और ड्राई कप वाली दवाइयाँ होंगी उनके ऊपर मैं अलग से एक वीडियो बना दूंगा। तो आप देख सकते हैं एस्कोरिल एलएस सिरप हो गई, चेरिकोप एलएस सिरप हो गई, सोल्विन एलएस, अस्तालिन एक्स, लिवोलिन प्लस और रेसवास एलएस। ये सब दवाई बड़ी बड़ी कंपनी की हैं जो कि मार्केट के अंदर काफ़ी ज़्यादा उपयोग में भी ली जाती हैं। इन सभी दवाई के अंदर ये 3 मेडिसिन होती हैं। तो मैं आपको बता दूं कि हर 5 ml दवा के अंदर 30 mg एम्ब्रोक्सोल होता है और 1 mg लिवोसाल्बुटामोल होता है और 50 mg ग्वाइफेनेसिन होता है। तो ये तीनों दवाई हर दवा के अंदर होती है। 5 ml के अंदर इतनी इतनी मात्रा इनके अंदर होती है। तो एम्ब्रोक्सोल होता है वो म्यूकोलाइटिक का काम करता है, जिसका मतलब हुआ कि ये म्यूकस को थिन करता है या हम कह सकते हैं कि बलगम को पतला करता है। और लिवोसाल्बुटामोल होता है ये ब्रोंकोडायलेटर का काम करता है, या हम कह सकते हैं कि खांसी के कारण सांस लेने में दिक्कत हो रही है तो ये प्रॉब्लम ये दूर करता है। और अगली दवा है ग्वाइफेनेसिन जो एक्सपेक्टोरेंट का काम करता है, या हम कह सकते हैं कि ये बलगम की जो चिपचिपाहट होता है उसको कम करता है, जिससे बलगम होता है वो आसानी से बाहर निकल जाता है। तो जिस पेशेंट को बलगम वाली खांसी है तो उनके अंदर इन सभी दवाई का उपयोग किया जा सकता है। इनमें से कोई भी एक दवा का उपयोग कर सकते हैं। अब कितनी मात्रा के अंदर करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो जो लगभग 5 से 8 साल के बच्चे होते हैं उनके अंदर 4 ml सुबह, 4 ml दोपहर, 4 ml शाम को हम यूज कर सकते हैं। और जो 8 से 12 साल के बच्चे होते हैं उनके अंदर 5-5 ml दिन में 3 बार। और जो 12 से 17 साल के उम्र के बच्चे होते हैं उनके अंदर 7.5 ml दिन के अंदर 3 बार। और जो एडल्ट व्यक्ति होते हैं उनके अंदर हम 10-10 ml दिन के अंदर 3 बार यूज कर सकते हैं। और इन दवाई का यूज ज़्यादा समय तक भी नहीं करना है और ज़्यादा मात्रा के अंदर भी नहीं करना है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा है, तो लाइक ज़रूर करें। कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट कर सकते हैं।